तुलसी विवाह की कथा हम तुमको सुनाते हैं, तुमको सुनाते हैं। जिनके शाप से विष्णु पत्थर बन जाते हैं, पत्थर बन जाते हैं। प्राचीन काल में एक मुनि हुए श्रावणी नाम के, करके घोर तपस्या माँ लक्ष्मी को प्रसन्न किए। उनके तप से खुश होकर माता सामने आ बोली, मांगो जो वर चाहिए तुमको भर दूंगी झोली। धन वैभव की देवी हूँ तुम जो भी चाहोगे, मुँह मांगा वरदान मुनिवर मुझसे पाओगे। माता लक्ष्मी के साक्षात हुए उन्हें दर्शन, खोले मुनि श्रावणी ने आंखें हुए बड़े प्रसन्न। हाथ जोड़ के माँ लक्ष्मी को शीश नवाते हैं, जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, बोले मुनि के हे माता मुझे ना बनना धनवान, पुत्री बन मेरे घर आओ मैं हूँ नी संतान। सुना जो माता लक्ष्मी जी फिर वो मुस्काई, पुत्री का वर मांग की है नारी की बड़ाई। होता तो कोई और वो मुझसे मांगे धन दौलत, पुत्री बनू तुम्हारी तो मेरी बढ़ जाए सोहरत। तुलसी नाम से घर में तुम्हारी पुत्री बन आऊंगी, लेकिन श्री हरि विष्णु को भी छोड़ नहीं पाऊंगी। बिन मेरे श्री विष्णु भी रह नहीं पाते हैं, जिनके शाप से विष्णु जी पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, तुलसी रूप में फिर श्रावणी के घर में वो आई, जन्मी कन्या घर में सभी देने लगे बधाई। जैसे जैसे हुई बड़ी वो होने लगी सुंदर, नैन नक्श है तीखे उसके वाणी अति मधुर। लेकिन विष्णु जी के ध्यान में वो लगी रमने, बोली विष्णु जी मुझको इस जन्म में भी वर ले। बद्रीवन में जाकर करने लगी तपस्या घोर, बैठ गई ब्रह्मा के ध्यान में ना सूझा कुछ और। ब्रह्मा जी भी उसके तप से प्रसन्न हो जाते हैं, जिनके साप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, ब्रह्मा जी बोले हे कन्या मांगो जो चाहे, प्रसन्न हो गए तप से तुम्हारे वर देने आए। बोली तुलसी हे ब्रह्मा जी दो इतना वरदान, श्री हरि के चरणों में मुझको मिल जाए स्थान। बोले ब्रह्मा ये वरदान तो नहीं है मेरे वश में, लेकिन विष्णु जी का अंश है एक राक्षस में। शंखचूड़ नामक बालक दानव कुल में है जन्मा, लेकिन पूर्व जन्म में पार्षद विष्णु का ही था। शंखचूड़ नामक बालक दानव कुल में जन्मा, लेकिन पूर्व जन्म में पार्षद विष्णु का ही था। विष्णु जी के अंश अभी तक उसमें समाए हैं, जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, दानव कुल में जन्म लिया पर है वो बड़ा सुशील, बन के अर्धांगिनी भाग्य तुम्हारा जाए खिल। अनजाने में पूर्व जन्म में उससे पाप हुआ, तभी तो दानव कुल में आकर उसने जन्म लिया। अगले जन्म वृंदावन कर उससे व्याह रचाना, पतिव्रत
माता के धर्म को भी उसके साथ निभाना। ब्रह्मा जी का दिया वचन फिर तुलसी ने निभाया। शंख चूड़ दानव के संग में जाकर ब्याह रचाया। शंख चूड़ भी पत्नी रूप में उसे अपनाते हैं, जिनके श्राप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, प्रतिवता पत्नी को पाकर उसका बड़ा विश्वास। शंख चूड़ अपने राज्य का करने लगा विकास। सारे देवी देवों को भी उसने लिया है जीत। स्वर्ग का राज भी उसने देवों से लिया है छीन। मिलकर सभी देवता ब्रह्मा के पास है आए। शंख चूड़ कैसे अब राज उनको है लौटाए। बोले ब्रह्मा पतिव्रता है पत्नी उनकी तुलसी। धर्म नष्ट हो उनका उसको जीत सकोगे तभी। बोले नाथ की शरण में सभी देवता जाते हैं, जिनके श्राप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, कहने लगे भोले मैं जाकर उसको समझाता हूँ। स्वर्ग का सिंहासन फिर से वापस दिलवाता हूँ। शंख चूड़ के पास में फिर वो भोले आते हैं। लौटा दो देवों का स्वर्ग फिर से समझाते हैं। बोला शंख चूड़ ये मैंने युद्ध करके जीता है। जीतेगा जो युद्ध में मुझसे स्वर्ग को ले सकता है। कहने लगे कि भोले के देखो हम महाकाल हैं। करोगे जो मुझसे युद्ध तुम्हारा निश्चित काल है। युद्ध करने को दोनों हो जाते वो तैयार। जिनके श्राप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, भोले के संग देवों ने की युद्ध की तैयारी। शंख चूड़ के संग में फिर तो युद्ध हुआ बड़ा भारी। अस्त्र शस्त्र और शक्तियां देवता लगे थे चलाने। शंख करे सामना डट कर नहीं हार वो माने। फिर माया शंख चूड़ ने है प्रयोग में किया। शस्त्र रहे उसके चलते वो खुद लुप्त हुआ। दिखे नहीं जो दुश्मन देवता किस पे वार करे। हारेगा न शंख चूड़ कभी सोच के सभी डरे। हार मान कर वो विष्णु की शरण में जाते हैं। जिनके श्राप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, बोले विष्णु शंख चूड़ की प्रतिव्रता नारी। सती धर्म के दम पर पड़ गया सब पर वो भारी। ताकत दे तो शंख चूड़ को कभी न जीत सकोगे। तुम जीतोगे घर वृंदा के धर्म को नष्ट करोगे। पतिव्रता का टूट धर्म हो जाए शक्तिहीन। करके वध फिर उसको हम तो लेंगे स्वर्ग को छीन। सभी देवता बोले आप ही कर सकते ये काम। वरना शंख चूड़ ने कर दी सबकी नींद हराम। विनती सब देवों की विष्णु मान ही जाते हैं। जिनके श्राप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं, बना के नीति फिर से वो सब युद्ध करने आए। विष्णु जी ने शंख चूड़ का रूप लिया बनाए। शंख चूड़ बनकर विष्णु जी महलों में आते हैं। आकर वो वृंदा को आवाज लगाते हैं। सुन आवाज पति की वृंदा दौड़ी दौड़ी आई। शंख चूड़ रूपी विष्णु ने उस
उसको खबर सुनाई। सब देवों से युद्ध देवी मैं जीत के आया हूँ। खुशी से झूम उठी वृंदा और उसको अंग लगाया। अपनी चाल में विष्णु जी सफल हो जाते हैं। जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं शक्ति फिर तो काम नहीं आई। हुआ धर्म जो नष्ट तो भोले ने त्रिशूल चलाया। शंख चूड़ का काल तो फिर भोले के हाथों आया। हुआ अंत उसका विष्णु जी असली रूप में आए। छल से कर दिया धर्म नष्ट मेरा वृंदा रुदन मचाए। देख के विष्णु जी को वृंदा गई क्रोध में भर। दिया शाप फिर विष्णु जी को बना दिया पत्थर। सालीग्राम पत्थर फिर विष्णु बन जाते हैं। जिनके शाप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। बोले विष्णु शाप तुम्हारा दान से कम। बनोगे तुलसी और यह पत्थर सालीग्राम है हम। मुकुट में मेरी सदा रहेगी देवी तुम्हारे स्थान। मुकुट में मेरा सदा रहेगा देवी तुम्हारा स्थान। तुलसी से मेरा कर जो पूजूंगा उत्तम मान। तुलसी से मेरा कर जो पूजा लूंगा उत्तम मान। देव उठावनी एकादशी को तुमसे करूं विवाह। शंख चूड़ को भी मैं अपने साथ दूंगा जगह। एकादशी को जो भी हमारा विवाह कराएगा जीवन में वो प्राणी तो कभी दुख ना पाएगा। सालीग्राम का तुलसी का सब विवाह रचाते हैं। जिनके श्राप से श्री विष्णु पत्थर बन जाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। हम कथा सुनाते हैं।